वेलकम टू माय चैनल। ये और एक साइकिल के वीडियो के डिस्क ब्रेक प्रॉब्लम के बारे में है। डिस्क ब्रेक से जो साउंड निकलती है स्क्वीकी, उस प्रॉब्लम के बारे में, उसको ठीक कैसे करना है मैं इस वीडियो में आपको सब बता दूंगा। अगर आपकी डिस्क ब्रेक से स्क्वीक की आवाज़ आ रही है तो ये आपका डिस्क का स्क्रू ढीला है। और टू एंड रीज़न आपके जो डिस्क हो सकते हैं वो पूरे गंदे हो चुके हैं। आप इसे सफाई कैसे करेंगे मैं बता देता हूँ। सोप वाटर और डीप क्लीन लेकर एक ब्रश से पूरा डिस्क सफा कर देना है। और तब भी आवाज़ आ रही है तो आपके ये डिस्क पैड खराब हो चुके हैं। आपको मैं डिस्क पैड दिखा देता हूँ। ये मेरी उंगली जहाँ पर है, ये डिस्क पैड खराब हो चुके हैं। ऐसी वीडियो के लिए लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।